हेलो, वेलकम अगेन। आई एम डेंटल सर्जन डॉक्टर रूपाली पटवेकर। आपका अपने चैनल टूथ ट्रूथ में दिल से स्वागत करती हूँ। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस करना न भूलिए ताकि आगे आने वाली हर वीडियो के बारे में आप जान सके। आपने गौर किया होगा, कई बच्चे रात में सोते समय अपने दांतों को पीसते हैं। यह समस्या कई बच्चों में देखी जाती है। क्या आपके बच्चे में भी यह आदत है? तो ये जानने के लिए ये वीडियो अंत तक जरूर देखिए। दांत पीसना या ब्रुक्सिज्म दांतों का एक ऐसा विकार है जिसमें दोनों जबड़ों के दांत आपस में पीसते या रगड़ खाते हैं। यह समस्या आमतौर पर रात के समय होती है। इसे हिंदी में दांत पीसना भी कहा जाता है। दांत पीसने का रोग जबड़े के दर्द को भी जन्म दे सकता है। ऐसा होता है तो दांतों से चबाने की क्षमता या चबाने की ताकत में भी कमी आ जाती है। इस रोग की वजह से स्लीप पैटर्न यानी कि नींद के समय में गड़बड़ी और चेहरे पर दर्द होने की भी संभावना बढ़ जाती है। तो समय से पहले इस समस्या से छुटकारा दिलाने के उपाय कर लीजिए। हालांकि यह सामान्य समस्या है, लेकिन ऐसा होता क्यों है ये भी जानना जरूरी है। इससे दांत किटकिटाने की आदत दूर करने में आसानी रहेगी। इसका मुख्य कारण तनाव हो सकता है। बच्चों के मन में किसी बात का डर या फिर कोई बोझ उसकी मानसिकता पर भी प्रभाव डाल सकता है। यह समस्या सामान्य लगती है, लेकिन इसका असर बच्चों के दांतों पर खराब पड़ता है। इससे दांत कमज़ोर हो सकते हैं। इन पर मौजूद इनेमल की परत नष्ट हो जाती है, जिससे सेंसिटिविटी होने लगती है और दांत जल्दी संक्रमण का शिकार हो जाते हैं, जैसे कि दांतों में दर्द रहना, सेंसिटिविटी की परेशानी, दांतों का आकार खराब होना, दांत हो सकते कमज़ोर, नसों में तनाव की वजह से मुंह, जबड़ों और सिर में भी दर्द रहता है। तो आज हम जानेंगे दांत पीसने का उपचार। सबसे पहले मनोचिकित्सा यानी कि साइकोथेरेपी। अगर बच्चे में यह समस्या बार बार हो तो इसका कारण तनाव हो सकता है। तनाव की वजह को जानने की कोशिश करें। कई बच्चे को किसी तरह का डर या चिंता तो नहीं सता रहा है। उन्हें प्यार से बात करें। उन्हें दांत पीसने के समय नींद में ही डांटना न शुरू कर दे। बहुत अधिक दांत पीस रहा है तो एक बार ज़रूर अपने डेंटिस्ट से संपर्क कर ले, क्योंकि ब्रुक्सिज्म का सबसे ज़्यादा संबंध तनाव और चिंता से ही है। दूसरा उपचार है इंट्राओरल स्प्लिंट डिवाइसेस। स्प्लिंट डिवाइसेस का उपयोग आमतौर पर दांत पीसने से रोकने के लिए किया जाता है। दांतों की संरचना को होने वाले नुकसान को कम करने के लिए इन उपकरणों को भोजन चबाने वाली सतह पर पहना जाता है। आमतौर पर ब्रुक्सिज्म के प्रबंधन के लिए पहले नरम स्प्लिंट और फिर उसके ऊपर हार्ड स्प्लिंट का उपयोग किया जाता है। स्प्लिंट डिवाइस हटाने योग्य है और दांतों की सतह को सही रखने के लिए रात के समय भी उपयोग किया जाता है। यह बढ़ी हुई मांसपेशियों की टोन की प्रबंधित करने वाली मास्टिकेटरी यानी कि चबाने वाली मांसपेशियों में तनाव को कम करता है। दिन की ग्राइंडिंग को रोकने के लिए इंट्राओरल स्प्लिंट डिवाइस को दिन के साथ में भी पहना जा सकता है। और यदि व्यक्ति ब्रुक्सिज्म के कारण टूटे हुए दांत या दांत की दरारों के साथ दंत चिकित्सक के पास जाता है तो उनको रेस्टोरेटिव ट्रीटमेंट से उनका उपचार का लाभ रोगी को जल्द से जल्द मिल सके। इसके साथ ही दर्द निवारक और दवाएं भी ब्रुक्सिज्म के लक्षणों को प्रबंधित करने के लिए निर्धारित की जाती है। इसके साथ ही दर्द निवारक और दवाएं भी ब्रुक्सिज्म के लक्षणों को प्रबंधित करने के लिए निर्धारित की आप इसमें योग यानी कि मेडिटेशन का भी लाभ ले सकते हैं।
थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिए। उसी के अलावा अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन पूछना है तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। धन्यवाद।